तलवार लूं और ये समाज मिटा दूं, कीचड़ से लथपथ ये आज मिटा दूं। स्त्री के चीखते स्वर, पीड़ा भरी पुकार, जी चाहता है संसार से आवाज मिटा दूं। पुरुष मौन क्यों है, कुछ करते क्यों नहीं, इन सब के मस्तकों से ताज हटा दूं। मर्यादा में रहना सिखाया है मुझे, मर्यादा में रहना सिखाया है मुझे, पर बेड़ियों से जो बांधे वो रिवाज मिटा दो। अपने स्वप्न पूरा करना अपराध है अगर अपराधी होकर मैं सारी लाज मिटा दूं। एक तलवार लूं और ये समाज मिटा दूं, कीचड़ से लथपथ ये आज मिटा दूं।